बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वर्स। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज मेरा स्टूडेंट जो आपको टाइपिंग स्पीड करके दिखाएगा कि किस तरह से उसकी जो प्रैक्टिस कितनी ज़्यादा करवाई है, और ये सिर्फ़ 1.5 मंथ में मैंने इसको जो है वो तैयार किया है। और इसकी अब टाइपिंग स्पीड आप ख़ुद देखें किस तरह से वो वर्ड स्किप करता है, और एक्यूरेसी उसकी कितनी आती है, और टाइपिंग स्पीड उसकी कितनी है। जो चीज़ें मैं वीडियो में बताता हूँ बिल्कुल उन पर अमल करके और उन बातों पर अमल करवा के ही मैंने इसकी इतनी ज़्यादा स्पीड जो है वो बढ़ाई है। और वो तमाम बातें जो इस स्टूडेंट पर मैंने अप्लाई की हैं वो मैंने वीडियो में भी बताई हैं। आप लोग भी उस पर अमल करके अपनी टाइपिंग स्पीड को इतना तेज़ कर सकते हैं। ये अब आप स्क्रीन पर जो है वो देखें, आपको मेरा स्टूडेंट जो है वो टाइपिंग स्पीड लाइव करके दिखाएगा। यस। हाथ थोड़ी साइड में जाए। प्रेशर में बिल्कुल भी नहीं आना, अपनी टाइपिंग पे फोकस रखना, क्योंकि प्रेशर लेने से आपकी टाइपिंग स्पीड अगर ज़्यादा होती है तो उसके बावजूद आपकी जो नेट स्पीड कम आ जाती है। रिलैक्स रहना है। ये आप देख सकते हैं, ये मेरे ही स्टूडेंट हैं और मैंने तकरीबन 45 से 50 दिनों में इनको तैयार किया है। और ये सारी चीज़ें मैं ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका हूँ कि किस तरह से जो है वो टाइपिंग स्पीड को आप बढ़ा सकते हैं। और ये लाइव सबूत जो है आपके साथ पेश कर रहा हूँ, ताकि आप ये ना समझें कि सर ऐसे ही जो है वो बात करते हैं। ये स्टूडेंट का नाम आमिर है, आमिर सुहेल, लाहौर से है जी। ये आप देख सकते हैं। आमिर सुहेल साहब, कितनी स्पीड आई है? 70 आई है सर। और एक्यूरेसी? 93। माशाल्लाह।